ये है आसमान से गिरने वाली मौत, जो पल भर में हवा में उड़ती किसी भी चिड़िया का गर्दन काट देती है। दरअसल ये है पेरेग्रिन फाल्कन, दुनिया में सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी। शिकार को पकड़ने के लिए ये बहुत ही जबरदस्त टेक्निक यूज करता है, जिसे कहते हैं स्टूप टेक्निक। इसमें ये पहले आसमान की तरफ जाता है, फिर वहाँ से अपने शिकार पर डायरेक्ट वो ऊपर से नीचे डाइव मारता है। अब सोचो वो डाइव मारते वक्त उसकी स्पीड कितनी होगी। उसकी स्पीड रहती है 390 किलोमीटर प्रति घंटा, और इसी स्पीड से वो शिकार पर ऐसा वार करता है कि वो बच ही नहीं पाता है और इसका खाना बन जाता है। रॉकेट जैसी ये टेक्निक इतनी घातक है कि शिकार को ये तो एहसास होता है कि उस पे हमला हुआ है, लेकिन किस दिशा से हुआ है ये वो कभी समझ ही नहीं पाता है।